नमस्ते दोस्तों। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और कंफ्यूजिंग टॉपिक के बारे में, जिनके पास भी स्कूटी है। तो बहुत सारे स्कूटी ओनर ये सोचते हैं कि भाई मेरे स्कूटी में तो गियर है ही नहीं, तो भाई गियर बॉक्स कहाँ से आ गया। तो चाहे आपकी बाइक हो गियर वाली या एक स्कूटी हो गियरलेस, गियर बॉक्स तो होता ही होता है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे। स्पेशली आज हम लोग एक्टिवा के गियर बॉक्स के बारे में बात करेंगे और बात करेंगे हम तो उसमें कौन कौन सी बेरिंग लगती है, आपको कब उन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। मैं दिखाऊंगा कि कौन कौन सी बेरिंग्स लगती हैं। स्पेशली गियर पिनियंस के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे। आज हम लोग बात करते हैं बेरिंग्स जो कि उसमें लगते हैं उसी के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम ये बात क्लियर कर लेते हैं कि स्कूटी में जनरली गियर बॉक्स की तरह, बाइक के गियर बॉक्स की तरह जिसमें कि फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड गियर होता है, वो सिस्टम ना होकर CVT होता है, कंटिन्यूअसली वेरिएबल ट्रांसमिशन। इस CVT के बाद जितने भी पावर्स होते हैं जो कि रियल वीडियो में जाने चाहिए, उससे पहले आता है फाइनल गियर रिडक्शन सिस्टम। इसी को हम लोग जनरली गियर बॉक्स कहते हैं। इसी गियर बॉक्स में, इस गियर बॉक्स का बेसिकली काम क्या होता है कि इंजन के हाई स्पीड को, जो कि CVT से जो ट्रांसमिट हो रही है, उसको कम स्पीड और ज्यादा टॉर्क में चेंज करना है। जिससे क्या होता है कि हमारे पीछे के रियर व्हील को एक प्रॉपर सिस्टम, प्रॉपर पावर मिलती है, जिससे वो स्मूथली आगे रन कर सके। तो बहुत सारे लोग तो ये जानते ही होंगे कि इसके बारे में, ये हमारा स्कूटी का गियर ऑयल है, जिसमें ये साथ में ये गियर ऑयल फ्री तो नहीं रहता है, बट ऑफर में ये कम प्राइस में मिलता है। ये आपके गियर, स्कूटी के गियर बॉक्स में पड़ता है, एक्टिवा के गियर बॉक्स में पड़ता है। इसका काम होता है गियर बॉक्स में मौजूद जितने भी पिनियंस हैं और जितने भी बेरिंग्स हैं, उन सभी को लुब्रिकेट रखना। ये इंजन ऑयल की तरह नहीं होता है, ये इंजन ऑयल से काफी गाढ़ा होता है, तो दोनों में कंफ्यूजन मत कीजिएगा। दिस इज ठीक है, काफी थिक होता है, आप इसका ग्रेड देख सकते हैं। और उसमें बेरिंग्स की बात करें, स्कूटी में जनरली स्पेशली एक्टिवा की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें 6 बेरिंग्स होते हैं। सबसे पहले आता है आपको 6004 बेरिंग। ये आपको मेन शाफ्ट जो चक्के के पास होता है, सबसे ज्यादा लोड बेरिंग यही करता है, ज्यादा यही खराब होता है। तो ये बेरिंग हो गए 6004। उसके बाद आता है एक सिंगल पीस आता है 6204, ये बेरिंग उसमें यूज होती है। उसके बाद एक पीस लगता है 6202 बेरिंग, ये भी गियर बॉक्स के अंदर ही लगता है। फिर 2 पीस लगता है 6201, ये फ्रंट व्हील जो होती है एक्टिवा की, उसमें भी सेम बेरिंग ही लगता है। और उसके बाद लास्ट आता है 6301। तो बहुत बार मिस्त्री कहते हैं कि भाई आपका गियर बॉक्स खराब हो गया है, आपके सारे बेरिंग्स खराब हो गए हैं। तो आप ध्यान रखिए, ये 6 बेरिंग जो हैं जो कि चेंज होते हैं। आपके गियर बॉक्स में किस तरह की आवाज आ रही है, घरघराहट की आवाज आ रही है, तो समझ लीजिए कि आपके गियर बॉक्स की स्पेशली बेरिंग्स जो हैं वो घिस चुकी है और ये टाइम आ गया है कि आप उन बेरिंग्स को मिस्त्री से चेंज करवाएं। साथ में गियर ऑयल भी पड़ता है। तो ये एक्चुअली सारे NBC के बेरिंग हैं। मैं यहाँ पे लिस्ट कर दूंगा। ये देखिए, ये सारे 6 बेरिंग्स जो हैं आपके स्कूटीज में स्पेशली गियर बॉक्स में लगेंगे। तो अपनी ड्राइविंग का ध्यान रखें। और अगर ये इन्फॉर्मेशन, ये वाली वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को एक लाइक दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।